नमस्कार दोस्तों, आज मेरे पास एक पानी की मोटर आई हुई है। ये एक लोकल मोटर है, जैसे हम अपने देसी भाषा में टूल पंप भी बोलते हैं। आज इसको रिपेयर करके देखेंगे, इसमें क्या फॉल्ट है आपको चेक करके बताता हूँ। अभी देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। इसमें रेड मेन है, ब्लैक तो ये चल रही है। खोल के देखते हैं, बताते हैं। ऐसे नट नहीं ले तो अब थोड़ी से हल्के से इसको ऐसे हो गया। कार्बन आया हुआ था, कार्बन साफ कर दिया, मोटर ओके हो गई। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करना। अगर कुछ आपको ऐसा लगे कि इसमें कुछ मिसिंग है तो मेरे को ज़रूर बताना। धन्यवाद दोस्तों।